एक पेड़ पर एक छोटी चिड़िया रहती थी। पास ही एक बड़ा सांप भी बिल में रहता था। सांप हमेशा चिड़िया के अंडे खाने की कोशिश करता। चिड़िया बहुत परेशान हो गई। एक दिन उसने सोचा, अगर मैं चालाकी से काम लूं तो अपने अंडों को बचा सकती हूँ। वो राजा के महल में गई और वहां से रानी का चमकता हार चोंच में उठा कर ले आई। उड़ते उड़ते वो हार सांप के बिल के पास गिरा गई। महल के सिपाही हार ढूंढते ढूंढते आए और बिल खोद डाला। वहां से सांप बाहर निकला। सिपाहियों ने उसे पकड़ लिया। अब चिड़िया बेफिक्र होकर अपने अंडों और बच्चों के साथ खुशी से रहने लगी। सीख: मुसीबत चाहे कितनी भी बड़ी हो, अक्ल और हिम्मत से उसका हल मिल सकता है। फूल: